iPhone 16e मार्केट में आ गया है और इस वीडियो में एक क्विक अनबॉक्सिंग करेंगे और जानेंगे इस फोन के बारे में। तो दोस्तों ये फोन अपने साथ A18 बायोनिक चिप लेके आता है और एप्पल इंटेलिजेंस भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है, यानी iPhone 16 सीरीज का पूरा फ्लेवर इस फोन के साथ देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको बैक में एक 48 MP का कैमरा देखने को मिल जाता है, फ्रंट में 12 मेगापिक्सल का कैमरा और इसी के साथ फेस आईडी देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको डायनेमिक आइलैंड की जगह एक नोच देखने को मिलेगी। ये है 6.1 इंच की एक सुपर रेटिना XDR डिस्प्ले और यहाँ पे आपको 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ये डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। फोन देखने में मेरे को काफी ज्यादा लुक वाइज पसंद आया और आप भी बताइए कमेंट करके फोन कैसा लगा। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।